दोस्तों, अगर आपके भी मोबाइल का वॉल्यूम से आवाज बहुत कम आ रहा है और आप अपने आवाज को लेकर बहुत ज्यादा परेशान हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद में आपके फोन के वॉल्यूम का आवाज 500 गुना बढ़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल के वॉल्यूम से परेशान हैं या आपने जब अपना फ़ोन खरीदा था उस समय आपके फ़ोन का जो आवाज़ था बिल्कुल सही था, पर धीरे धीरे आपका आवाज़ बहुत कम हो गया, कोई भी वीडियो या सॉन्ग सुनते हैं तो आवाज़ सही से नहीं सुनाई पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन के आवाज़ को कैसे बढ़ाएंगे। बहुत ही आसानी से 500 गुना ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, बिल्कुल डीजे जैसा आवाज़ निकलेगा, बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज होगा आवाज़। इस वीडियो में मैं वैसा तरीका बताऊंगा। तो अगर आप भी अपने वॉल्यूम से परेशान हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके पास चाहे किसी भी कंपनी का फ़ोन है और उस फ़ोन में वॉल्यूम का आवाज़ कम आ रहा है तो मैं यहाँ पे दो ट्रिक बताऊंगा। एक है सेटिंग और दूसरा है ट्रिक। या दोनों को पारा पारी यूज करना है, आपका जो प्रॉब्लम था दूर हो जाएगा। तो पहला ट्रिक यही है कि आप लोगों को आपके पास जो भी कंपनी का फ़ोन होगा उस फ़ोन की मेन सेटिंग पर जाना है। मेन सेटिंग सबकी इसी प्रकार से ओपन होती है। सेटिंग को इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे, हर फ़ोन में एडिशनल सेटिंग जरूर होता है तो आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। ठीक है, एडिशनल सेटिंग के अंदर में आपको एक्सेसिबिलिटी सेटिंग होगी। किसी किसी फ़ोन में डायरेक्ट ही एक्सेसिबिलिटी सेटिंग होती है तो आपको डायरेक्ट ही एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक कर देना है। जब इस पर क्लिक करेंगे ना, आपको ऊपर में जनरल, विजन, हैरिंग और फिजिकल का 4 बटन हैं। चारों बटन में जो तीसरा बटन है ना, हैरिंग, इस पर क्लिक करना है। जब इस पर क्लिक करेंगे ना, यहाँ पर मोनो ऑडियो का एक ऑप्शन होगा और यह मोनो ऑडियो बटन अगर आपका बंद है ना, आपको तुरंत ही इसको ऑन कर देना है। अगर आवाज़ कम आ रहा है तो मोनो ऑडियो को ऑन करने के बाद में यहाँ पर ऑडियो बैलेंस है, अगर इधर होगा या इधर होगा तो आप लोगों को डायरेक्टली इसको पूरा बीचों बीच में करना है। जैसे उंगली से इस तरीके से स्वाइप करेंगे ना तो आपका मोबाइल वाइब्रेट होगा, यानी कि पूरा बीच में जैसे ही जाएगा तो वाइब्रेट होगा। आप लोगों को यहीं पर छोड़ देना है। उसके बाद डायरेक्टली फ़ोन कटकर अपने फ़ोन में सॉन्ग या वीडियो चला कर देखिएगा। अगर आवाज़ ठीक हो जाए तब तो कोई सेटिंग नहीं करनी है। अगर फिर भी लगता है कि नहीं अभी भी आवाज़ कम है तो अब आप लोगों को यहाँ पे दूसरा ट्रिक को अपनाना है। ठीक है, दूसरा ट्रिक क्या है, एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन का क्या नाम है, देखिए यही एप्लीकेशन है जिसका नाम है स्पीकर बूस्ट। इसका पूरा नाम हम वीडियो के एंड में बताएंगे। सबसे पहले इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर ओपन करना है। ऐसे दोस्तों क्लिक करेंगे ना, ऐसा इंटरफेस आएगा सिंपल सा। यहीं कॉर्नर में 3 डॉट देखेंगे, इस 3 डॉट पर क्लिक करना है। सेटिंग दिखेगा, सेटिंग पर क्लिक करना है। ठीक है, अब आप लोगों को यहां पर देखिए मैक्सिमम अलाउड बूस्ट सेट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। देखिए मैंने तो सेट करके रखा है 80 पे, आपके फ़ोन में हो सके 10 होगा, 20 होगा, 30 होगा, 40 होगा, उस पर सेट होगा। अगर आपका आवाज़ बहुत कम आ रहा है तो वीडियो को ध्यान से एक बार सुनिए और समझिए और फिर यूज कीजिएगा। डायरेक्टली 100 मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपकी सेटिंग 10 और 20 पे है तो आप लोगों को डायरेक्टली 60 पे जाना है। 60 सेटिंग करनी है, 60% सेटिंग को करके अपने फ़ोन में वीडियो या सॉन्ग को चलाइएगा। अगर आवाज़ अच्छा खासा हो गया तब तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर लगता है कि नहीं और कम है तो हार्डली 70 या उससे आगे 80, इससे ज़्यादा आप मत जाइएगा। अगर 90-100 अगर अपने आवाज़ को करेंगे ना, अगर आपके फ़ोन की स्पीकर कमज़ोर होगा ना दोस्तों, स्पीकर फट जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, डायरेक्ट ही आप इसको 90-100 मत करना। पहले 60 फिर 70 ना, अगर अच्छा रहा तो 80 पे बहुत ज़्यादा आवाज़ हो जाती है। 90-100 करेंगे, स्पीकर कमज़ोर रहा तो स्पीकर फट जाएगा। स्पीकर अगर आपका नया है तो 90-100 पे आपका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यह ध्यान रखिएगा कि आप इसको 80 पर ही सेट रखिएगा, पुराना फ़ोन है तो। उसके बाद अपने फ़ोन में आप सॉन्ग या ऑडियो को चलाइएगा, आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा इनक्रीज हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि आखिर इस एप्लीकेशन का नाम क्या है। यही एप्लीकेशन मिलेगा जिसका नाम है साउंड बूस्टर इंक्रीज वॉल्यूम।
आप प्ले स्टोर पर यह सर्च कर बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। इसकी रेटिंग 4.5 की है और 1 करोड़ से ऊपर लोग इसको डाउनलोड किए हैं। इस ऐप को डाउनलोड कर जो सेटिंग मैं बताया हूं उस सेटिंग को कर लीजिए, आपके फोन में 500 गुना आवाज ज्यादा बढ़ जाएगा। तो इस वीडियो में हम आपको ये बता रहे थे कि अपने फोन में कैसे आवाज को बढ़ाएं। वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।